व्यूअर्स, आज की वीडियो में मैं आपको बताने लगी हूँ सॉक फंक्शन के अगर आपकी वॉशिंग मशीन के अंदर सॉक फंक्शन नहीं है तो आप उसके लिए क्या कर सकते हैं। उसके लिए आपने मेरी वीडियो देखनी है बिल्कुल एंड तक, ताकि आपको पता लगे कि आपकी वॉशिंग मशीन में सॉक फंक्शन नहीं है तो आपको क्या करना चाहिए। मैं डिफरेंट मॉडल नंबर के हिसाब से भी बताऊंगी और इसके अलावा मैं फ्रंट लोड और टॉप लोड दोनों वॉशिंग मशीन की बात कर रही हूँ। इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हुए और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा ताकि आप मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो से अपडेट रहें। इसके अलावा आप मुझे फॉलो कर सकते हैं फेसबुक और इंस्टा पर भी। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। व्यूअर्स, अगर आपकी वॉशिंग मशीन के अंदर सोक फंक्शन नहीं है, जो कि बहुत ज़रूरी होता है अगर आपने कपड़े श्रिंक करने हैं या आपके कपड़े बहुत ज़्यादा गंदे हैं तो आपने थोड़ी देर उसे डिटर्जेंट के पानी में सोक करके रखना होता है, और या आपने जो है कपड़ों को नील देना है या आपने ब्लीच यूज़ करना है, तो इन सारे फंक्शंस के लिए हमें सोक फंक्शन बहुत काम फंक्शन होता है और वो बहुत अच्छे से जो है आपकी लॉन्ड्री के लिए इस्तेमाल होता है। तो अगर आपकी वॉशिंग मशीन में नहीं है तो आप उसके लिए क्या करें। तो आपको उसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपने सिंपल ये करना है, अगर आपके पास फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन है तो उसमें पॉज का बटन गिवन है। तो आपने ये करना है कि जब आपकी वॉशिंग मशीन वॉश साइकिल स्टार्ट करती है तो तब आप अपनी वॉशिंग मशीन को पॉज कर दें। अब आपके ऊपर है कि आप उसको 10 मिनट्स, 20 मिनट्स, 30 मिनट्स, कितने मिनट्स तक आप उसे सोक करना चाहते हैं, वो सोकिंग का ही फंक्शन कहलाएगा। फिर आप उसको आफ्टर 10, 20, 30 जो भी आप रिक्वायरमेंट्स है, जिस हिसाब से कपड़े गंदे हैं आप सोक करना चाहते हैं उस हिसाब से कर सकते हैं। और फिर आपने क्या करना है, फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन का स्टार्ट का बटन ऑन कर देना है। जब आप स्टार्ट का बटन ऑन कर देंगे तो वॉशिंग मशीन का आपका सोक फंक्शन कंप्लीट हो जाएगा और वॉश साइकिल स्टार्ट हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपके पास है, जैसे कि मेरे पास पहले एक वॉशिंग मशीन थी जिसका मॉडल नंबर था HMW901789, अगर आपके पास ये मॉडल नंबर की वॉशिंग मशीन है और उसके अंदर बाकी सोक फंक्शन नहीं है तो आपको परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। जैसे वॉशिंग मशीन अपना वॉश साइकिल स्टार्ट करती है, वॉश करने लगती है, आप भी मशीन को पॉज कर दें। पॉज कर देंगे और उसको 10-20 मिनट तक जो है सोक रहने दें। वो साबुन और डिटर्जेंट के पानी, उसके अंदर आपके कपड़े सोक रहेंगे, गीले रहेंगे, थोड़ी देर भीगे रहेंगे तो बहुत अच्छे से साफ हो जाते हैं। और उसके बाद जब वॉश करते हैं तो बहुत अच्छे से साफ हो जाते हैं। तो उसको आप सोक करके रख लें। फिर उसके बाद जब 10, 20, 30 मिनट जितने देर आपने रखना है आप उतनी देर रख सकते हैं। उसके बाद आप उसको मशीन का स्टार्ट का बटन प्रेस कर दें और आपका ईजिली सोक फंक्शन कंप्लीट होकर वॉश साइकिल की तरफ चला जाएगा। तो इतनी घबराने की जरूरत नहीं है कि हमारे पास अलग से जो है सोक फंक्शन नहीं है वॉशिंग मशीन का, तो हम क्या करें। यही मेरा आइडिया है 15 kg और 12 kg वाली जितनी भी वॉशिंग मशीन्स हैं उनको भी मैं यही कहूँगी कि अगर 15 kg की और डिफरेंट मॉडल्स हैं आपके टॉप लोड के और उसके अंदर आपको सोक फंक्शन नहीं है तो जैसे वॉश साइकिल स्टार्ट होता है आप पॉज बटन प्रेस कर दें। पॉज का बटन प्रेस करने के बाद वो सोक रहेगा और उसके बाद आप स्टार्ट का बटन कर दें ताकि वॉश साइकिल आपका स्टार्ट हो जाए। तो उम्मीद है ये छोटी सी बात आपको जरूर समझ आई होगी, लेकिन ये छोटी छोटी सी बातें होती हैं जो आपको बहुत परेशान करती हैं और इसको एक्सप्लेनेशन करना भी बहुत ज़रूरी होता है। तो उम्मीद है आपको जितना भी डाउट था, वो परेशानी थी, वो आपकी दूर हो गई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इसको ज़रूर लाइक कीजिएगा। इसके अलावा आप मेरी डिफरेंट जो है वीडियोस भी देख सकते हैं जो कि मैंने सोक फंक्शन के ऊपर बनाई हैं, और बहुत सारी डिफरेंट वीडियोस भी आप सीरीज जाके मेरे चैनल पर देख सकते हैं। ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स आती हैं मैंने 1 by 1 कोशिश की है अपनी तरफ से कि मैं किस तरह से उसको रिजॉल्व कर सकती हूँ। तो उम्मीद है आपको मेरी वीडियो जरूर पसंद आएगी। तो देखते रहिए मेरा चैनल हिनाज हेवन। इसके अलावा आप मुझे फॉलो कर सकते हैं फेसबुक और इंस्टा पर भी। थैंक यू। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।